हेलो दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि खांसते या छींकते वक्त अपने हाथों से फेस को कवर कर लेना चाहिए। खांसते या छींकते वक्त आपको फेस को ढकने का सही तरीका पता है? आपको कभी भी खांसते या छींकते वक्त अपने फेस को कभी भी अपने हाथों से कवर नहीं करना चाहिए। असल में दोस्तों, जब आप खांसते या छींकते हैं तो आपके बॉडी के अंदर से बहुत सारे जर्म्स बॉडी के बाहर आते हैं, और अगर आप हाथ लगाते हैं तो वो सारे जर्म्स आपके हाथ के ऊपर चले जाते हैं। तो जाने अनजाने में वो जर्म्स आपके हाथों से आपके बॉडी में एंटर कर जाते हैं। इसीलिए दोस्तों, कभी भी खांसते या छींकते वक्त आपको अपने हाथों के अलावा टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसे आप आसानी से डिस्पोज कर सके। और आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि टिश्यू को हमेशा एक ही बार इस्तेमाल करना चाहिए, उसके बाद फिर नया टिश्यू लेना चाहिए। अगर वीडियो नॉलेजफुल लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और नीचे सब्सक्राइब बटन जरूर दबाएं।